हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल हेल्थ एंड हैप्पीनेस में। मुझे उम्मीद है कि आपने मेरे पहले वीडियो में बताए गए कोल्ड के नुस्खे तो ज़रूर ट्राई किए होंगे। दोस्तों, अच्छी सेहत आजकल की भाग दौड़ वाली ज़िंदगी में कहीं पीछे रह गई है, मगर घबराइए नहीं। हेल्दी रहने के नुस्खे मैं आपको अपने चैनल में रेगुलरली देती रहूंगी, जो आपको स्वस्थ रहने में बहुत हेल्प करेंगे। तो आज मैं आपको एक और प्रॉब्लम, कफ या खांसी के बारे में बताऊंगी। दोस्तों, खांसी एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो आजकल सबको परेशान करती है। अगर एक बार कोल्ड या फीवर होता है तो कफ या खांसी हमेशा हो ही जाती है, जो जल्दी से ठीक भी नहीं होती। तो सुनिए, कफ या खांसी ठीक करने के कुछ आसान से घरेलू नुस्खे। पहला नुस्खा, काली मिर्च का पाउडर और मिश्री का पाउडर, दोनों चीजों को बराबर क्वांटिटी में लेकर पीस लें। दोस्तों, अगर मिश्री न मिले तो आप चीनी पीस कर ले सकते हैं। इस मिक्सचर में इतना देसी घी मिलाएं कि छोटी छोटी गोलियां बन जाएं। ध्यान रखें कि गोली बहुत बड़ी ना हो। एक एक गोली दिन में 4 बार चूसने से हर तरह की खांसी दूर हो जाएगी। आप ये नुस्खा कम से कम 2 से 3 दिन तक इस्तेमाल करेंगे तो पूरा आराम जरूर आएगा। दोस्तों, काली मिर्च बंद नाक खोल देती है, कंजेशन में भी फायदा करती है और बलगम को ढीला करने में हेल्प करती है। सबसे आसान दूसरा नुस्खा, अगर खांसी हो तो एक पीपल का हरा पत्ता लेकर उसे अच्छे से धोकर चबा चबा कर पूरा खा लें। ये इलाज दिन में 2 से 3 बार 2 दिन तक करें, आपको खांसी में जरूर आराम आएगा। दोस्तों, अगर आप कच्चा पीपल का पत्ता नहीं खाना चाहते हैं तो आप सूखे पीपल के पत्तों को पीसकर इसका चूरन बनाकर शहद के साथ 1 टीस्पून दिन में 3 बार खा सकते हैं। आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। पीपल में बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं और ये खांसी और जुकाम दोनों में फायदा करता है। दोस्तों, ये इलाज भी कम से कम 2 से 3 दिन तक जरूर करें। लास्ट में दोस्तों, अगर आपको खांसी का धसका उठ रहा है, स्पेशली रात को, तो एक छोटा टुकड़ा अदरक या एक लौंग बलगम वाली खांसी के लिए और मलेठी सूखी खांसी के लिए अपने मुंह में रख लें, आपको बहुत आराम आ जाएगा। दोस्तों, मलेठी आपको पान वाले की दुकान या किसी जनरल या आयुर्वेदिक स्टोर में आसानी से मिल जाएगी। आपको मैं क्रोनिक सूखी और तर खांसी के बारे में जल्दी ही अपने आगे आने वाले एपिसोड्स में बताऊंगी। दोस्तों, मैं आपको हर बीमारी के 2 से 3 नुस्खे इसलिए बताती हूँ कि अगर आपको एक नुस्खे से आराम ना हो तो आप दूसरा ट्राई कर सकते हैं। ये आपकी बॉडी टाइप पे डिपेंड करता है कि आपको कौन से नुस्खे से आराम आएगा। कोई भी इलाज कम से कम 2 से 3 दिन तक जरूर ट्राई करें। अगर फायदा ना हो तो दूसरा इलाज करें। भूलिएगा नहीं, ये सारे नुस्खे मेरे या मेरे फैमिली मेंबर्स ने यूज किए हुए हैं और ये सारी दवाइयां आप ज्यादातर घर में मिलने वाली चीजों से ही बना सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि इन दवाइयों का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, तो आप निश्चिंत होकर इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। फिर मिलूंगी आपसे एक और घरेलू नुस्खे के वीडियो के साथ। दोस्तों, आप सबकी कन्वीनियंस के लिए मैं अपने वीडियोस इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में पोस्ट करूंगी। अगर आपको किसी बीमारी के घरेलू नुस्खे जानने हैं तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपको मेरा चैनल अगर पसंद आ रहा है तो इसे प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। बेल का बटन दबाना न भूलें, इससे आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। तो देखते रहिए मेरा चैनल हेल्थ एंड हैप्पीनेस। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।